शुरू करते हैं आज का सत्संग। एक बार फिर से आप सबको मेरा बहुत बहुत प्यार, प्रेम नमन। आंख बंद कर लें और रिलैक्स हो जाएं। अपनी बॉडी को देखें, कहीं तनाव हो तो रिलैक्स हो जाएं। शरीर को ढीला छोड़ दें। शरीर को बिल्कुल ढीला छोड़ दें, रिलैक्स हो जाएं। अपनी आती जाती श्वास को देखें। और जो भी हो रहा है भीतर और बाहर, उसे होने दें। कोई तनाव नहीं, कोई विरोध नहीं, कोई संघर्ष नहीं। जो जैसा है सब स्वीकार है। उस स्वीकार भाव में एक निश्चिंतता है। उस निश्चिंतता को महसूस करते हुए रिलैक्स हो जाएं, पूरी तरह रिलैक्स। जैसे ही आप शांत होते हो, रिलैक्स होते हो, एक ठहराव सा महसूस होता है। ऐसे लगता है सब रुक गया, ठहर गया, शांत हो गया। अपने ठहराव को महसूस करें। और इसी ठहराव में परमात्मा की पुकार, एक हूक उठती है जब किसी भक्त के हृदय से, कि वो जब परमात्मा से जुड़ना चाहता है, एक होना चाहता है और परमात्मा के प्रेम में हो जाता है। वीनू जी म्यूट कर लें। बस उसी प्यास को महसूस करें, उस प्रेम को महसूस करें अपने भीतर, जो आपके हृदय से उठती है या नाभि के क्षेत्र में महसूस होती है। एक खिंचाव महसूस होता है। जैसे हम किसी अपने को प्रेम करते हैं तो एक नाभि में कुछ महसूस होता है। बहुत गहरा प्रेम हो तो नाभि क्षेत्र में कुछ महसूस होता है। एक मीठा मीठा उन्माद, या हृदय चक्र में, हृदय में कुछ खिंचाव। वैसा ही इश्क, वैसी ही आशिकी जब परमात्मा से हो जाती है और वैसा ही कुछ अनुभव होता है, या तो हमारे हार्ट चक्र में या नाभि चक्र में कुछ अलग महसूस होता है। तो उसे कहते हैं प्यास, उसे कहते हैं कि एक हूक उठ रही है उस परमात्मा मिलन की, परमात्मा की चाह की। महसूस करें। सारा ध्यान स्वयं के ऊपर, बाहर जो भी हो रहा है होने दें।
आपके भीतर जो हो रहा है उसे भी होने दें और साक्षी हो जाएं। देखें आपके भीतर जो तरंगे उठ रही हैं, जो प्रेम की लहरें उठ रही हैं, उन्हें देखें। और यदि अंदर कोई तनाव है, कोई चिंता है, कोई प्रश्न है, उसे भी परमात्मा के चरणों में सौंप दे कि मैं नहीं जानता क्या सही है क्या गलत है, बस जो भी हो रहा है उसे मैं स्वीकार करता हूँ या करती हूँ। जो भी हो रहा है वो परमात्मा से ही हो रहा है और अच्छे के लिए हो रहा है। हर हाल में राजी रहना, तेरी मर्जी पूरी हो, तेरी मर्जी पूरी हो, तेरी मर्जी पूरी हो। जो भी घटता है हमारे जीवन में उसमें परमात्मा का ही हाथ होता है। या ऐसा भी कह सकते हैं कि एक नियम से कुदरत चल रही है और नियम में जो भी होता है बिल्कुल एक्यूरेट होता है, कुछ भी गड़बड़ होता ही नहीं। जिसे हम गड़बड़ बोलते हैं वो है नहीं, सिर्फ ये हमारी ही सोच है, हमारा ही प्रोजेक्शन है। तो इसलिए जब ज्ञानी जान जाता है तो बस वो देखने वाला साक्षी हो जाता है कि जो हो रहा है मैं तो केवल देखने वाला हूँ। जो पिक्चर चल रही है उसे मैं देखने वाला हूँ, जानने वाला हूँ। जो लोग इस गहरे ध्यान में बने रहना चाहते हैं बने रहें, और जो प्रश्न कोई पूछना चाहता है वो पूछ सकता है, या कुछ भी शेयरिंग करना चाहते हैं आप में से कोई भी तो कर सकते हैं। हाँ जी शिवानंद जी, कुछ कहना है? हेलो, आपको कुछ कहना है शिवानंद जी? नहीं तो आप म्यूट कर लें। हाँ जी, और कोई कुछ कहना चाहता है? हाँ इंदु। हाँ, कल जब आपने बताया था ना कि ये जो अनर्नाद है, हम्म। ये एक साइलेंस लाता है निशब्द का। तो हम्म। ये मैंने फील किया है। ठीक है, ये सुनता रहता था लेकिन इतना दिमाग नहीं लगाया कि इसको इस तरह से उस चीज से करके कनेक्ट। तो मुझे वो बहुत अच्छा लगा। करती थी लेकिन कभी कभी इतना ध्यान नहीं करती थी, पर कल से ये बहुत अच्छा हो रहा है। बहुत थैंक सुंदर, यू। बहुत ही सुंदर। यस, बहुत अच्छा है। जिन लोगों को अनंतनाथ सुनाई देता है या दे रहा है, तो जब भी हम गहरे साइलेंस में जाएं तो बस अनंतनाथ सुनाई देने ही लग जाता है, एफर्ट नहीं करना पड़ता। हाँ, शुरू में जो जिन साधकों का ध्यान अभी तक गया ही नहीं है उनके लिए होता है कि वो थोड़ा ध्यान दें, सुनने की कोशिश करें। नहीं सुन रहा है तो कान बंद करके सुनने शुरू में, और फिर धीरे धीरे उन्हें बिना कान बंद किए भी सुनाई देने लग जाता है। और ये बहुत ही सरलतम उपाय है कि जब भी हमारा मन विचलित हो या हमें ध्यान में बैठना है, ध्यान लग नहीं रहा है, तो आप बस इस आवाज़ को सुने, और जैसे इस आवाज़ को सुनते जाएंगे आपका मन शांत होता जाएगा, शांत होता जाएगा।
क्योंकि जब हम विचारों को देखते हैं तो उसमें भी ये डर रहता है कि हम उससे चिपक जाएं या उन विचारों को पकड़ लें और विचारों के साथ बह जाएं। लेकिन जब हम नाद ही सुन रहे हैं तो विचार वहाँ होते ही नहीं, हमारा फोकस ही कहीं और है, विचारों पर है ही नहीं। तो जब नाद सुनते हैं तो सब मिट जाता है, आपके विचार भी मिट जाएंगे, आपका कोई डर है, फियर है, चिंता है, सब गिर जाता है और सिर्फ नाद ही नाद बचता है। तो आप उसमें घंटों पड़े रह सकते हैं। रात को भी सोते समय यदि हम नाद सुनते सुनते सो जाएं तो बहुत ही गहरी और प्यारी नींद आती है और विचार भी उसमें नहीं चलते और सपने भी बहुत कम आते हैं या आते ही नहीं। तो बहुत सुंदर है, अगर सब लोग ये करें तो बहुत भी बढ़िया रहेगा। हाँ जी, और कोई? चलिए ठीक है, तो हम और गहरे ध्यान में डूबेंगे। अगर प्रश्न नहीं है तो ये और भी सुंदर है, ऐसा ज़रूरी नहीं है कि हमें बोलना ही है। गहरे ध्यान में यदि डूब रहे हैं तो डूबिए, इससे सुंदर कुछ नहीं हो सकता। आंख बंद रखें और सहजता से जो मेरी आवाज़ आ रही है आपके कानों तक, उसे बस सुनते रहें बिना एफर्ट के। वो सुनाई दे ही रही है, उसमें हमें अपनी मन बुद्धि नहीं लगानी है, कोई विचार पैदा नहीं करना है खुद से, बस साक्षी भाव में सुनते रहना है। जैसे बहुत सारी आवाज़ें सुनाई दे रही हैं, वैसे ये भी आवाज़ आपको सुनाई दे रही है, मेरी आवाज़। अपनी आती जाती श्वास को देखते रहें और जो नाद स्वयं से ही सुनाई दे रहा है उसे सुनते रहें, और जिनको ना सुनाई देता हो कान बंद करके सुने। ये ओम की ध्वनि है। ओम एक्चुअली ध्वनि है, उसको हम चैंट भी करते हैं, उसके भी अपने लाभ हैं, लेकिन रियल में ओम जो है ध्वनि है, जिसे हमें सुनना होता है। मंत्र जाप करते करते तो इंसान थक सकता है, लेकिन इसको सुनने में कभी भी थकावट नहीं हो सकती, बस सुनाई दे ही रहा है, इसमें कोई भी एफर्ट नहीं है। 24 घंटे ये बज ही रहा है, हमारे बाहर हमारे भीतर ये नाद बज ही रहा है। बस केवल हमें शांत हो जाना है। अलर्टनेस के अंदर रहना है। अलर्ट रहेंगे तो ये सुनता रहेगा। आप बात भी कर रहे होगे किसी से तो भी ये सुनता रहेगा, क्योंकि ये तो चल ही रहा है। हम ही ज़्यादा इन्वॉल्व हो जाते हैं बाहर, बैलेंस ख़राब हो जाता है, तो हमें ये सुनना बंद हो जाता है। तो जब भी आपको ख्याल आ जाए वापस आ जाएं और फिर सुनने लग जाएं, जब भी ख्याल आ जाए फिर वापस सुनने लग जाएं। तो यदि थोड़े दिन आपने प्रैक्टिस करी तो ये सहज प्रक्रिया हो जाएगी। फिर सहजता में आप जो है उसको सुनने लगेंगे। सुनते रहें नाद को।
अब हम आँख खोलकर भी नाद सुनने का अभ्यास कर सकते हैं। आँख खुली है, खोल लें आँख थोड़ी सी चाहे या पूरी। जो लोग बंद रखना चाहते हैं बंद रख सकते हैं, पर यदि कोई खोल के भी अभ्यास करना चाहे तो आँख खोल लें और नाद सुने। तो आप पाओगे कि आँख खोलकर भी हम सुन सकते हैं। आँख बंद करके ज़्यादा आसान हो जाता है, लेकिन क्योंकि हमें 24 घंटे ही इस तरफ ध्यान रखना है तो आँख खोलकर भी हमें इसकी प्रैक्टिस करनी चाहिए। या आँख खुली है, हम कुछ काम भी कर रहे हों या बातचीत कर रहे हों तो भी बीच बीच में वो नाद की ध्वनि को हम सुनते रहें, पीते रहें। सुने, सुनना ही हो जाएं। बाहर की और दूसरी आवाज़ों के साथ ये नाद भी सुनाई देता है और हमारा ध्यान जो है नाद के ऊपर ज़्यादा वो हो ही जाएगा। जब आप नाद सुनोगे दूसरी आवाज़ें जो हैं थोड़ी फेड हो जाएंगी। श्वास आ रही है, जा रही है, सब कुछ अपने आप हो रहा है। हम कुछ भी तो नहीं कर रहे। नाद बज रहा है, सुनना खुद ब खुद घट रहा है, श्वास अपने आप चल रही है। पूरी सृष्टि का जो नियम है वो खुद ब खुद चल रहा है। जो भी घटनाएं घटनी है वो घट रही हैं, पर आप रुक गए, शांत हो गए, ठहर गए अपने ही अंदर। जैसे एक कील के साथ उसके चारों तरफ एक पहिया होता है, घूमता है, लेकिन उसके बीच में कील होती है जो स्थिर होती है और उसके आधार पर ही पहिया घूमता है। ऐसे ही हमारी आत्मा स्थिर है, शांत है और उसके आधार पर ही सारी प्रक्रियाएं होती रहती हैं। सब कुछ चेंजेबल जो है वो उसके आसपास घटता रहता है। पर जो हमारी आत्मा है वो स्थिर है, शांत है, वहाँ कुछ भी बदलाव नहीं होता। महसूस करें, अपने भीतर भी देखें कि आपके भीतर कुछ ऐसा है जो स्थिर है, शांत है, जहाँ परिवर्तन नहीं है। जो परिवर्तन को देख रहा है, जान रहा है, वो खुद अपरिवर्तनीय है। दो मिनट का मैं पॉज ले रही हूँ। आप लोग ध्यान में गहरे बने रहें और नाद सुनते रहें।
देखें कैसा महसूस हो रहा है। अपने भीतर गहराइयों में डूबते हुए कितनी अद्भुत शांति है। सारा ध्यान स्वयं के भीतर कैसा फील हो रहा है महसूस करें। मन ही मन दोहराएं, तेरी मर्जी पूरी हो, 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 तेरी मर्जी पूरी हो। सब स्वीकार है, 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 सब स्वीकार है। मन शांत होता जा रहा है, शांत होता जा रहा है, शांत होता जा रहा है। मन शांत होता जा रहा है, शांत होता जा रहा है, शांत होता जा रहा है। विचार रुक गए हैं, ठहर गए हैं, शांत हो गए हैं। विचार भी रुक गए हैं, ठहर गए हैं, शांत हो गए हैं। श्वास मानो रुक सी गई है, ठहर सी गई है, शांत हो गई है। श्वास भी जैसे रुक गई है, थम गई है, शांत हो गई है। इस रुकी हुई ठहरी हुई अवस्था में बने रहें। 5 मिनट बाद मैं बात करती हूँ। 5 मिनट तक पूरे मौन में उतर जाएं।
देखें इस अद्भुत शांति को, महसूस करते रहें, नाद की ध्वनि सुनते रहें। सब लोग ध्यान में डूबेंगे और किसी ने कुछ शेयर करना है तो कर सकते हैं। यदि मन शांत है, कोई प्रश्न नहीं है, कुछ पूछना नहीं है, ये और भी सुंदर है। शांत बने रहें, मौन बने रहें, सभी प्रश्नों के उत्तर स्वतः ही मिल जाते हैं। जब हम शांत मन से साक्षी भाव में होते हैं और स्वीकार भाव होता है हमारे भीतर, तो सभी प्रश्नों के उत्तर स्वतः ही मिल जाते हैं। कुछ पूछना है तो पूछ सकते हैं। हाँ जी नीरा। प्रणाम मीरा जी। हाँ जी प्रणाम। हाँ, ये आप जो अभी बता रहे हैं ना कि ध्यान में बैठना, लेकिन ध्यान में बैठे हैं, पता है कि आराम से शांति से, लेकिन फिर भी मन मतलब बेचैन हो जाता है। कोई बात नहीं, उसको भी देखना है आपको। बस मन को देखना ही है और बैठे रहना है। एक दिन आएगा जब मन जो है अशांत, उसकी अशांति खत्म हो जाएगी अपने आप। आपको बस लगातार अभ्यास जारी रखना है। सत्संग सुनते रहिए, रोज ध्यान हो रहे हैं, उसी में हमें बस शांत बने रहना है। और मन अशांत है, मन जो है भाग रहा है, मन टिक नहीं रहा, उसको बस देखना है कि ये टिक नहीं रहा, बस। ठीक है ना? जी जी। नहीं टिक जी, रहा, उसको ठीक है। देख। जैसे बच्चा उछल कूद कर रहा है, मान नहीं रहा, बैठ नहीं रहा, पर आप चुपचाप देख रहे हो कि ठीक है, नहीं मान रहा, कोई बात नहीं। थोड़ी देर में थकेगा बच्चा, सो जाएगा अपने आप ही। ऐसे ही हमें ध्यान करना नहीं छोड़ना है, चाहे मन अशांत हो या नहीं बैठे या ना मन लगे, तो भी ध्यान जारी ही रखें। एक दिन ऐसा आता है, थोड़े ही जल्दी ही आ जाता है कि आपका ध्यान में मन टिकने लगता है। फिर वो शरारती बच्चा जो है समझदार बच्चा बन जाता है, और फिर वो, क्योंकि उसे थोड़ा थोड़ा मज़ा आने लगता है। पहले इसलिए नहीं टिकता कि कुछ मज़ा ही नहीं आ रहा उसे। मन को बस बाहर की चीज़ों में, बाहर बातचीत करने में, बाहर इन्वॉल्व होने में, बिज़ी रहने में मज़ा आता है। अब जब ध्यान कर दिया, ध्यान में बैठे हैं, तो कुछ है ही नहीं मन के लिए कुछ करने को। तो वो कहेगा अरे क्या टाइम ख़राब हो रहा है, अरे ये क्या बोल रहे हैं, चुपचाप बैठे रहो, अपने अंदर जाओ, ये सब बेकार की बात है, क्योंकि मन को उस समय कोई काम नहीं है। तो
तो मन को कोई काम नहीं होने से वो इधर उधर आपको भागेगा या तंग करेगा या बोलेगा कुछ ना कुछ। आपको सिर्फ देखना है कि तू बोल, जितना मर्जी बोलना है, बस तेरी बात हम नहीं सुनेंगे, ध्यान में नहीं सुनेंगे हम तेरी बात। तो जब उसकी बात नहीं सुनी जाएगी तो वो धीरे धीरे बोलना बंद हो जाएगा। फिर वो कहेगा ठीक है भैया, तुमने मेरी बात नहीं सुननी है, मैं तो कोशिश कर रहा हूँ कि तुम्हें उठा दूँ, तुम उठ नहीं रहे हो तो ठीक है। फिर वो धीरे धीरे शांत होने रहता है, फिर वो बोलना बंद कर देता है, फिर वो आपका सहयोगी हो जाता है। धीरे धीरे वो खुद ही कहेगा चलो मज़ा आ रहा है, बैठो ध्यान में। जब मज़ा आने लगेगा ना तो आपका ध्यान में खुद ब खुद मन करेगा, मन ही कहेगा कि बैठ जाते हैं ध्यान में, थोड़ी देर रिलैक्स होके पड़े रहते हैं, नाच सुनते हैं, है ना। जैसे जिस चीज़ में मज़ा आता है ना, मन वही करने को बोलता है। जिस दिन ध्यान में मज़ा आने लग गया तो अपने आप मन करेगा सारी चीज़ें बेकार फालतू लगने लग जाएंगी, बातचीत करना बेकार लगेगा, टीवी देखना बेकार लगेगा यार क्या ही टाइम ख़राब कर रहे हैं, ऐसा खुद ऐसे अंदर से आएगा, क्योंकि उससे बेटर चीज़ मिल गई। ध्यान एक ऐसी हमारी ही अवस्था है जो बहुत मन से बहुत अच्छी है, बहुत प्यारी है, लेकिन मन को उसकी आदत नहीं होती तो वो थोड़ा तंग करता है शुरू में, पर धीरे धीरे हो जाएगा। आप बिल्कुल निश्चिंत रहें, बस आप जारी रखें, इतना ही आप रोज़ सुन रहे हो, जारी रख रहे हो तो मन जो है टिकने लगेगा। ठीक है, निश्चिंत रहें उसके लिए। ठीक है हाँ जी जी, ठीक है, थैंक यू जी, थैंक यू। हाँ जी हाँ जी। आंख बंद करके कई बार किसी को शुरुआत में लगता है ना कि 5-10 मिनट तो हम आंख बंद किए, तो फिर खोल के ध्यान करें। खोल के ध्यान कैसे करना है? खोल लें और नाद सुनते रहें। खुली आंखों से नोज़ की टिप में देख सकते हैं, या कोई किसी एक जगह पे टिका दें आँखों को। अभी करें मेरे साथ, सब लोग, जो लोग बंद रखना चाहते हैं बंद रखें, कुछ लोग जो खोलना चाहते हैं, खोल के ध्यान सीखना चाहते हैं, वो खोल लें। और अपना अपना जो फोकस है आँख का, वो किसी एक जगह टिका दें, त्राटक की, जैसे मैं कोई एक बिंदु पर अपनी आँखें टिका दें, अपनी नोज़ टिप ऑफ द नोज़ पे कर दें, जो नोज़ होती है ना उस पे टिका दें, या फिर आपके सामने कोई भी ऐसा बिंदु ले लें, उस पे टिका दें। अब वहीं पे ही एक ही टक देखना है, एक ही जगह पर, और नाद सुनते रहें। क्योंकि अगर आंखें इधर उधर देखेंगी ना तो मन में विचार आएंगे, जिस चीज़ को देखेंगी उस चीज़ के विचार आएंगे। इसलिए अपनी दृष्टि को किसी एक जगह पे टिका दें, ज़्यादा इधर उधर नहीं देखें। एक चीज़ और भी की जा सकती है, आधी आंख बंद कर लें, पूरी ना खोलें, आंखें थोड़ी सी खोल लें, बस कि आपको 1-2 फुट नज़र आए, बस आपके सामने का हिस्सा। बस आपको सिर्फ थोड़ी सी आंखें खोल के चुपचाप बैठ जाओ और नाद सुनो। मन को भी काम मिल गया, मन को भी हमने एक काम दे दिया कि तू नाद सुन, तो वो नाद सुन रहा है, और उसको नाद सुनने में मज़ा आने लग जाए तो बात बन जाएगी, सुनते सुनते आने लगेगा, है ना। जब रोज़ कुछ करते हैं, कोई नई चीज़ खाते हैं पीते हैं, तो कभी कभी शुरू में नहीं स्वाद लगती, और फिर बाद में धीरे धीरे रोज़ खाते हैं रोज़ पीते हैं तो फिर आदत सी हो जाती है, टेस्ट भी ठीक हो जाता है, डेवलप हो जाता है ना। हम कहते हैं ना कोई नई चीज़ है, टेस्ट डेवलप नहीं है उसका, तो ऐसे ही ये नाद का भी टेस्ट डेवलप नहीं है हमारे अंदर शुरुआत में, तो धीरे धीरे उसका भी टेस्ट डेवलप हो जाता है, फिर हमें उसमें मज़ा आने लगता है। ये एक ऐसा मज़ा है, धीरे धीरे बढ़ता जाता है, और दूसरी चीज़ों का मज़ा धीरे धीरे घटता जाता है। आप एक टाइम बोर हो जाते हो, पर ध्यान का नशा ऐसा है, नाद सुनने का मज़ा ऐसा है कि वो दिन ब दिन आपको और अच्छा ही लगेगा, बोर नहीं होगे आप, और अच्छा लगेगा और अच्छा लगेगा और अच्छा लगेगा। एक नशा सा छाने लगेगा, सुनते सुनते ऐसे लगेगा कि आप नशे में जा रहे हो, मदहोशी सी छाने लग जाती है सुनते सुनते, बहुत रिलैक्सेशन मिलती है। नींद ना भी आ रही हो तो भी ऐसे लगता है आंख बंद करके नाच सुनते सुनते बस पड़े रहें, और इतने रिलैक्सेशन आपको महसूस होगा। जिनको नींद नहीं आती वो बस सुनते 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 सो जाएं, अपने आप ही नींद आ जाएगी, है ना। रात को नींद नहीं आ रही, अब क्या करें, तो नाद तो बज ही रहा है, बल्कि रात को तो बहुत ही क्लियर होता है,
तो बस आँख खुल जाए, मान लो जल्दी खुल गई है, अब करना क्या है, भी सुबह हुई नहीं, तो हम फिर बेचैन हो जाते हैं कि बेचैन मत होइए, उस समय बस नाद सुने, नाद सुनते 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 फिर से नींद लग जाए तो लग जाए, ना भी लगे तो बस नाद ही सुनते रहें, और आप रिलैक्स भी रहेंगे, ध्यान भी हो गया, मज़ा भी आएगा। ठीक है, राइट। चलिए, और किसी ने कुछ पूछना है? हम्म, मैं बोलूँगी कुछ। कभी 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 ऐसा भी होता ऐसा है भी होता है कि कि सबको सबको नाद नहीं नाद सुनता, नहीं सुनता, या या हम इतने हम शोर इतने में हैं शोर में हैं कि कि अंदर अंदर विचार विचार इतने इतने ज़्यादा चल ज़्यादा रहे हैं कि नाद नहीं सुन रहा। तो एक और विधि है विचार शून्य होने की, कि कहीं हम बैठे हैं तो हमारी एक आदत होती है, हम वस्तुओं को या व्यक्तियों को देखने लगते हैं, और फिर उसके रिगार्डिंग हमारे अंदर विचार आने शुरू हो जाते हैं पुरानी आदत के अनुसार। तो बजाय हम किसी ऑब्जेक्ट को देखने के, कोई भी सामान रखा है या कहीं पे हम किसी के आसपास अपने देख रहे हैं, कि हम पार्क में भी बैठे हैं तो हम पेड़ पौधों को या फूल को देख रहे हैं, तो अपने भीतर के शून्य को महसूस करने के लिए वस्तुओं को ना देखें, व्यक्तियों को ना देखें, वहाँ से अपना ध्यान हटा लें, अपना ध्यान शून्य पे ले जाएं, खाली जगह। क्योंकि स्पेस तो सब जगह है, हम तो स्पेस के अंदर हैं, स्पेस तो है ही है सब जगह। कोई ऐसा स्थान ही नहीं है पूरे ब्रह्मांड में जहाँ स्पेस ना हो। तो स्पेस जो होता है, वो खाली जगह जो होती है, अगर हम अपने ध्यान को उधर ले जाएं तो हमें भीतर का जो खाली है, खालीपन है, या शून्य जिसे कहते हैं, या परमात्मा कह लो, वहाँ से हम वहाँ पे लौट आते हैं, बाहर की शून्य को देखते देखते। और मान लो हम आकाश को देख रहे हैं, आकाश तो खाली है, आकाश में कुछ है तो है नहीं, वहाँ कोई आकृति नहीं है और बिल्कुल प्लेन है। उसका जो आकाश का कलर है, आसमानी जो रंग होता है, वो एक शांति या शून्यता का सूचक है। तो अगर हम आकाश को देख रहे हैं तो भी हम भीतर के आकाश से मिल जाते हैं। बाहर और भीतर का आकाश अलग नहीं है, एक ही है। या बाहर का स्पेस या हमारे भीतर का स्पेस, वो कुछ अलग नहीं है, वो एक ही है। जैसे कोई व्यक्ति घर बना लेता है, दीवारें बना लेता है, तो एक स्पेस को उसने बंद कर दिया दीवारों के अंदर। अब हम जो घर में रहते हैं, दीवारों में थोड़े ही रहते हैं, हम उस खाली जगह में ही तो रहते हैं। अगर दीवारें हट जाएं वहाँ से, तो वहाँ का जो खाली जगह है, शून्य है, और बाहर का जो घर के बाहर की जो खाली जगह है, शून्य है, वो सब एक ही हो जाएगा। तो भीतर भी हमारे वही शून्यता है और बाहर भी वही शून्यता है। तो अगर हम धीरे धीरे अपने ध्यान को वस्तु और व्यक्तियों से हटा के कुछ ना देखने की आदत डालें। हम कहीं बैठे हैं तो बस जहाँ पे हमें खालीपन सा दिख रहा है, हमारा ध्यान वहाँ पे है। अगर हमारा ध्यान वहाँ पर है और हमारे भीतर फिर विचार ही नहीं होंगे, तो भीतर का शून्य ऑटोमेटिकली हम पहुँच गए। जैसे अगर कोई व्यक्ति अपने घर की दीवारों को हटा दे तो वो शून्य में ही होता है, वो स्पेस में ही होता है। अब वो बाहर निकल जाता है तो स्पेस में है, घर के अंदर है तो भी स्पेस में है। तो वो ही परमात्मा हमारे भीतर है या बाहर है, सब जगह एक ही है। जैसे नाद है, हमें भीतर भी सुनता है, बाहर भी है। और उसका सबूत ये है कि हम कहीं भी चले जाएं, वर्ल्ड में किसी भी जगह चले जाएं, तो वहाँ भी हमें नाद वैसा ही सुनाई देगा। और वो कान बंद करने पे भी सुनता है, इसका मतलब वो बाहर का नहीं है, भीतर भी है हमारे नाद। तो चाहे उसे नाद कह लो, परमात्मा को नाद रूप में अगर श्रवण कर रहे हैं तो वो नाद रूप में है। अगर उसको देख रहे हैं, निरंजन जिसे कहते हैं, तो वो बाहर भी दिखाई देगा, भीतर भी दिखाई देगा, उसमें कोई भेद नहीं है। जैसे कहते हैं हमारी बॉडी में 70% पानी है, तो क्या वो पानी और बाहर जो पानी होता है उसमें कोई डिफरेंस है? कोई डिफरेंस नहीं है।
वो ही उन्हीं मॉलिक्यूल से बना है, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन से। तो जैसे पानी डिफरेंट नहीं है कहीं भी, सभी के शरीर में पानी है और सभी के भीतर स्पेस है, सभी के भीतर नाद है, बाहर भी नाद है। तो भीतर बाहर सब एक हो जाएगा। हम अपने आप को माने हुए हैं, हमारी फॉल्स आई है, वो डिज़ोल्व हो जाएगी। एक ही आई बचेगी जो सर्वव्यापी है, मेरे भीतर भी है, आपके भीतर भी है और सब बाहर भी है। तो उसे चाहे हम आत्मा कहें, परमात्मा कहें, शून्य कहें तो ज़्यादा अच्छा है। कोई नाम ही ना दें उसे, सबसे अच्छा तो ये है उसे कोई नाम ही ना दें। जैसे अगर किसी से पूछें जहाँ पे कोई वस्तु नहीं है, कोई व्यक्ति नहीं है, तुम्हें क्या दिखाई दे रहा है, वो कहेगा कुछ भी नहीं, कुछ भी नहीं। तो जब हम आँख बंद करते हैं तो उस कुछ नहीं में हम पहुँच जाएंगे, अगर हम ये अभ्यास जारी रखें कि बाहर भी हम कुछ नहीं देख रहे, वही देखें जहाँ पे हमें काम पड़ता है। आँखों का वही उसी जगह पे यूज़ करें जहाँ पे हमें कुछ देखना है, ज़रूरी है। अदरवाइज़ अपनी आँखें बंद रखें तो हम स्वतः ही अपने भीतर पहुँच जाते हैं, अपने उस शून्य में पहुँच जाते हैं जो हमारा अपना होना है। तो आप कभी भी ध्यान में बैठें, आँख खुली से भी ध्यान हो सकता है, क्योंकि हमारे भीतर कोई भी चीज़ हम देखते हैं तो उसके रिगार्डिंग भी ही विचार शुरू हो जाते हैं। तो तुरंत जैसे ही हमें याद आए, तुरंत हम खाली जगह पे लौट आएं। ऐसा करके भी हम निर्विचार अवस्था में या ध्यान की अवस्था में आ सकते हैं, स्वयं पे लौट सकते हैं। थैंक यू। थैंक यू मंजू जी, बहुत ही अच्छा बताया आपने कि कैसे हम शून्यता को देखते हुए कि हमारे सामने जो स्पेस है हम उसे देखें। ये भी एक बहुत ही अच्छा और प्यारा ध्यान है और ये हम खुली आंखों से कर सकते हैं, क्योंकि जब हम कुछ लोगों के बीच में होते हैं तो हमें आंख बंद करके यदि बैठ जाएं तो बहुत ऑड लगता है कि सब बातें कर रहे हैं और हम आंख बंद करके बैठ के। तो क्यों नहीं हम खाली स्पेस को देखने लगें। तो वो आंख भी आपकी खुली है, किसी को नोटिस भी नहीं होता, पर आप ध्यान कर रहे हो, खाली स्पेस को देख रहे हो और नाद को सुन रहे हो, है ना। खाली स्पेस को जैसे ही देखना शुरू करोगे नाद अपने आप सुनाई देने लग जाएगा, या नाद को सुनोगे तो स्पेस महसूस होने लगेगा। तो आपका ध्यान जो लोग क्या बोल रहे हैं, क्या कर रहे हैं, उसकी तरफ से हट जाएगा और आप खुली आंख से सबसे मिलते जुलते भी ध्यान में भी हो सकते हो। फिर धीरे धीरे ये सब प्रैक्टिस नहीं करनी पड़ेगी, एक टाइम के बाद आपको सहज हो जाएगा, पर शुरुआत में ये करनी पड़ती है, क्योंकि मन जो है अभी पूरी तरह से मिटा नहीं है। तब तक हमें कुछ ना कुछ प्रयास जारी रखने होते हैं। थैंक यू। किसी ने और कुछ पूछना है? ध्यान में कैसा लगा, किसी को कोई अनुभव हुआ? अभी हमने जब ध्यान किया था कैसा फील हुआ था, कोई वही शेयर कर सकता है? हाँ जी मधु। हाँ जी। थैंक यू आपका, मंजू का, दोनों का। अच्छा, बहुत अच्छा लग रहा था और मतलब अंदर भी ऐसा स्पेस सा ही लग रहा था कि अंदर ही स्पेस है, अगर बाहर भी Bluetooth connected. जो वो नाद है वो अंदर ऐसा लग रहा था, बाहर सुनते सुनते वो अंदर आ गया है, तो वो अंदर अपने अंदर से भी निकल रहा था नाद। वेरी नाद नाइस। की जो वॉइस है। बाकी ये कि सब कुछ करते करते ना कुछ क्वेश्चन ही नहीं रह गए, अब तो सब कुछ खत्म हो गई, क्योंकि जो भी अगर थोड़ा बहुत मन हिलता भी है ना तो वो अपने आप ही अपनी स्थिति पे, अच्छी स्थिति पे आ जाता है। तो ये ध्यान का डेली का बहुत बहुत मतलब इफेक्ट हो रहा है। अच्छा, थैंक यू वेरी मच। थैंक यू, बहुत सुंदर। और कोई? संध्या जी आप बताएं कुछ, कैसा लगा ध्यान किया आपने? हाँ जी, प्रणाम सभी को। प्रणाम।
मैं तो आज 12 बजे से ऐसे ध्यान करने बैठ गई थी। आपका वीडियो जैसे कि जो भेजा था आपने सांस और मन का, हाँ हाँ हाँ। हाँ वो सुन रही थी, उसके बाद ध्यान में हो गई थी। तो ये सोचा था आपसे चुपचाप बस ऐसे ही ध्यान में फिर से बैठ जाऊंगी मीरा जी के। तो बहुत अच्छा हो रहा था। अभी तो गहरा जा रही थी क्योंकि सांसों को रोक भी रही थी बीच में, उससे पहले वाली वीडियो के साथ ओके। कनेक्ट हो पा रही थी बहुत अच्छे से। तो बस कुछ बोलने का मन ही नहीं हो रहा था। बहुत अच्छा। Thank you. मन ना हो तो हाँ और भी जी। अच्छा है। बहुत अच्छा, बहुत हाँ, सुंदर। ठीक है, ठीक है। थैंक यू वेरी मच। थैंक यू। चलिए। चलिए आज 5 मिनट हम ग्रैटिट्यूड वाली होपोनोपोनो कर लेते हैं। सब लोग आंख बंद कर लें। सभी देवी देवताओं का आह्वान करेंगे। उनको महसूस करें। सभी गुरुजनों का आह्वान करेंगे कि जो भी गुरु हुए हैं और आगे होंगे या इस समय पृथ्वी पे मौजूद हैं, उन सभी गुरुओं को याद करते हुए, गुरु तत्व को याद करते हुए, सभी देवी देवताओं को प्रणाम करते हुए, सभी दिशाओं के जो देवी देवता हैं उनको प्रणाम करते हुए, अपनी गलतियों की क्षमा मांगेंगे कि हमसे अनेकों अनेक भूलें होती हैं और कई जन्मों में कई भूलें हुई हैं, कईयों का हमने दिल दुखाया है। उन सब के लिए माफ़ी मांगते हुए और सबको माफ़ करते हुए, आई एम सॉरी, प्लीज़ फॉरगिव मी, थैंक यू, आई लव यू। आई एम सॉरी, प्लीज़ फॉरगिव मी, थैंक यू, आई लव यू। आई एम सॉरी, प्लीज़ फॉरगिव मी, थैंक यू, आई लव यू। आई एम सॉरी, प्लीज़ फॉरगिव मी, थैंक यू, आई लव यू। देखें आपका मन शांत हुआ और सभी देवी देवता गुरुजन आपको आशीर्वाद दे रहे हैं। हम सबको आशीर्वाद मिल रहा है उनसे। अपनी ऑरा में उस आशीर्वाद को महसूस करें, उनकी ब्लेसिंग्स को महसूस करें और धन्यवाद बोलें। थैंक यू, थैंक यू, थैंक यू। पूरे यूनिवर्स को, पूरी कायनात को धन्यवाद दें। थैंक यू, थैंक यू, थैंक यू। हमारा मार्गदर्शन करने के लिए धन्यवाद। हमें ध्यान का मार्ग दिखाने के लिए धन्यवाद। हमें सही समझ देने के लिए धन्यवाद, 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 धन्यवाद। अब हम सभी फैमिली मेम्बर्स से उनको याद करें, जो भी चेहरे याद आ रहे हैं सामने, जिनके प्रति कभी शिकायत रही, किसी कभी मन मुटाव हो गया, किसी से रिश्ता टूट गया, उन मित्रों को याद करें जो आज दूर हो गए। कुछ शिकायतें उठी, कुछ गलतियां उनसे हुई, कुछ गलतियां हमसे हुई। सबको याद करें और सबसे अपनी भूलों की माफ़ी मांगें। आई एम सॉरी, प्लीज़ फॉरगिव मी, थैंक यू, आई लव यू। आई एम सॉरी, प्लीज़ फॉरगिव मी, थैंक यू, आई लव यू। आई एम सॉरी, प्लीज़ फॉरगिव मी, थैंक यू, आई लव यू। आई एम सॉरी, प्लीज़ फॉरगिव मी, थैंक यू, आई लव यू। सच्चे हृदय से बोलें, मन ही मन दोहराएं। कोई चेहरा याद आ रहा हो तो उसे याद करके हृदय से माफ़ी मांग लें। ये घड़ी गंवाएं ना।
इसी क्षण आप मुक्त हो सकते हो, फ्री हो सकते हो उस सारे बोझ से जो बिना कारण आपने ढो के रखा है, अपने भीतर संजो के रखा है। उस कचरे को निकाल दें आज, सब शिकायतों को हटा दें। कोई भी शिकायत है मन में किसी के भी प्रति, माफ़ कर दें, लेट गो कर दें, छोड़ दें। मन ही मन फिर से दोहरा लें, आई एम सॉरी, प्लीज़ फॉरगिव मी, थैंक यू, आई लव यू। आई एम सॉरी, प्लीज़ फॉरगिव मी, थैंक यू, आई लव यू। आई एम सॉरी, प्लीज़ फॉरगिव मी, थैंक यू, आई लव यू। अब हम जितने भी ग्रह नक्षत्र हैं, रवि, सोम, मंगल, बुध, बृहस्पति, शुक्र, शनि, राहु, केतु, इन सब देवी देवताओं को याद करते हुए हमारे चारों दिशाओं के देवी देवता, पूर्व, पश्चिम, उत्तर, दक्षिण, ऊपर नीचे, पाताल लोक, आसमान में जितने भी देवी देवता हैं, सबको प्रणाम करते हुए, उनका धन्यवाद करते हुए और उनकी कृपा हम सब पर बनी रहे। हम इन ग्रहों की जो दशा है हमारे ऊपर सदा सुखदायी हो। अगर कोई गलतियां हुई हैं उसकी माफ़ी हम मांगते हैं। हम पर अपनी कृपा बनाए रखना, हमसे जो भूलें हुई हैं उन्हें माफ़ करके हमें सही राह दिखाओ, ऐसी प्रार्थना करते हुए आई एम सॉरी, प्लीज़ फॉरगिव मी, थैंक यू, आई लव यू। आई एम सॉरी, प्लीज़ फॉरगिव मी, थैंक यू, आई लव यू। आई एम सॉरी, प्लीज़ फॉरगिव मी, थैंक यू, आई लव यू। देखिए उन सब की ब्लेसिंग्स आपको मिल रही है। सभी देवी देवता, सभी ग्रहों के स्वामी जो हैं वो आपको आशीर्वाद दे रहे हैं। आपका कल्याण हो, मंगल हो, सभी सुखी हो, आनंदित हो, स्वस्थ हो, ऐसे आशीर्वाद मिल रहे हैं हम सबको। थैंक यू, थैंक यू, थैंक यू। अब हम महसूस करें अपने आप, अपने अंदर एक आनंद की अनुभूति को महसूस करें। एक स्माइल आपके फेस पे आ जाए और बहुत सारे स्माइली जो हैं आपके ऊपर बरस रहे हैं। बहुत सारी खुशियाँ आपके ऊपर बरस रही हैं, हम सब पर बरस रही हैं। बहुत सारी ब्लेसिंग्स को महसूस करते हुए, स्माइलीज़ को महसूस करते हुए कि आपके रोए रोए में वो भरती जा रही हैं, भरती जा रही हैं, भरती जा रही हैं। आप मुस्कुरा रहे हो, आनंदित हो, आपका रोआ रोआ खुश है, आनंदित है, आपका रोआ रोआ मुस्कुरा रहा है। महसूस करें और इस मुस्कुराहट को पूरा दिन हमने बनाए रखना है। अपनी पूरे मुस्कुराहट को फैलता हुआ महसूस करें अपने शरीर में, अपने एक एक सेल में उस वाइब्रेशन को महसूस करें और मन ही मन बोलें थैंक यू, थैंक यू, थैंक यू। और बने रहें इसी अवस्था में 10 मिनट तक और अपनी इस खुशी और आनंद को पिए, जिए और खुश हो जाएं। थैंक यू सो मच। मिलते हैं कल।